बटुक भैरव जी की जब साधना आप करेंगे तो बटुक भैरव जी का जो साधना का असर है आपके जीवन में वो ये है कि आपको आर्थिक व्यवस्था जो है आपकी डामाडोल नहीं होगी। आपको जो शारीरिक कष्ट काफ़ी समय से चलते आ रहे हैं उसमें आपको बहुत हद तक राहत मिलेगी। यदि आप किसी यात्रा में जा रहे हैं और यदि आपके ऊपर बटुक भैरव जी की कृपा है, आप उनका आशीर्वाद लेकर के यात्रा में जा रहे हैं तो आकस्मिक दुर्घटना के भय से आपकी मुक्ति मिल जाएगी। तो ये सब चीज़ें आप बटुक भैरव जी की साधना करके उनका आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। उससे बहुत सौभाग्य प्राप्त होगा और सांसारिक जीवन में भी आपको बहुत सारी उपलब्धियाँ मिल सकती हैं।